हेलो गाइस, आज है मिनी ब्लॉग का डे 38। ये आज के दोपहर का मौसम है और यहाँ हम चौकी से मिलने आए हुए हैं। यहाँ उसके बाद हमारा पार्सल आया, उसको मैं पैकेट में दिखा रही हूँ कि इसमें जो भी है दो यहाँ मेरी कोशिश की थी पैकेट खोलने के लिए। ये कौन सी सब्जी आप गेस करके बताइए। खोलने के बाद आज मैंने खाया भुना चना और आज मैंने बनाया था दाल वाली पूड़ी और ये डैडी का प्लेट। लाइक एंड सब्सक्राइब।